रिटर्न बंदे चाहिए, HVAC टेक्नीशियन 2200 सैलरी और इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर 2500 सैलरी। ये गल्फ रिटर्न बंदे हो तो अपना CV डॉक्यूमेंट भेजे, CV विथ डॉक्यूमेंट्स इन सिंगल PDF। सेक्टर रियाज के लिए रहेगा। कॉन्ट्रैक्ट 2 ईयर का। एज लिमिट है 21 साल से 38 साल तक। 12 घंटे की ड्यूटी, 6 डे वीक काम करना है। अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल सारी कंपनी आपको पेड करेगी। थैंक यू वेरी मच। मैं JR इंटरनेशनल से जहांगीर राजा।